दोस्तों, ऐसा गेम खेलकर आप भी जीत सकते हैं आईफोन 15। बस आपको करना ये होगा कि ये जो रस्सी है, रस्सी के बीच में गेंद को कटोरे में गिराना है। जो कटोरी में आप गिराएंगे उसके बगल का इनाम रखा हुआ आप भी ले सकते हैं। तो दोस्तों, इसी गेम को खेलने के लिए कई लोग आते हैं लेकिन इस गेम को हार जाते हैं। तो आपको क्या लगता है इस गेम को कौन जीतेगा? तो इस वीडियो को देखने से पहले फिल्मी स्टार लोगों को तो आप भर भर के लाइक देते हैं। आज देखते हैं कि हमारे भगत सिंह के लिए कौन वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करता है, क्योंकि इन्होंने देश को आजाद कराया था। तो दोस्तों, लास्ट में ये लड़की इस गेम को जीत जाती है और बहुत ज्यादा खुश हो जाती है।